लगते हैं। कबूतर सबको बचाने की सोचता है। कबूतर को एक ट्रक दिखाई देता है। कबूतर को ट्रक से एक फावड़ा मिलता है। कबूतर देर किए बिना एक नाली खोदने लगता है। नाली खोदते खोदते कबूतर एक पहाड़ तक आ जाता है और वहां एक गड्ढा खोदता है और बहुत सारा पानी निकलने लगता है। अब नाली से होता हुआ पानी जंगल पहुंच जाता है। सारे जानवर पानी पीकर अपनी जान बचा लेते हैं। जंगल हरा भरा हो जाता है, लेकिन कबूतर रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।